Hello and welcome to Learning Ingenuity. My name is Toshendra and today we are going to study class 9 English. In English we will be studying about a very interesting person, right? And a well-renowned scientist of his time. And even today we study his theories and his experiments. Yes, you're right, we are talking about Albert Einstein. Let's quickly get to the introduction of the chapter. The name of the chapter is A Truly Beautiful Mind. Alright, so this is about Albert Einstein. So Albert Einstein was one of the greatest scientists in the world, no doubts in that. This lesson throws light on his life and his works in the field of science and world politics. ठीक है, तो ये जो चैप्टर है ये उनके जो एक्शंस रहे हैं, उनके एक्सपेरिमेंट्स रहे हैं, उनकी स्टडीज रही हैं इन द फील्ड ऑफ साइंस. ठीक है, तो उन्होंने जो भी अपना योगदान दिया है ये चैप्टर उन्हें हाईलाइट करता है. एंड नॉट जस्ट द साइंस, ही ऑल्सो गिव्स some political views. However, he never got himself into politics, but he had some political opinions which he has shared through this. So he was born on March 14, 1879 in the German city of Ulm. Germany mein wo paida hue the 1879 mein. He was a normal looking child, or dikhne mein wo normal hi the, but he had some deficiencies as a child. He began to speak very late and when he spoke he repeated every word twice. To Albert Einstein jo hai unke sath mein, just give me a moment. Students, if you can hear my voice, just type OK in the chat window. Just provide confirmation if you can hear my voice. All right, cool, fine. So let's continue. So ab jab starting with, when he was a child, he had some deficiency. So he was not as the अदर चिल्ड्रन, तो वो नॉर्मल चाइल्ड नहीं थे. ठीक है, तो उन्हें क्या प्रॉब्लम थी, उन्हें एक तो बोलना उन्होंने काफ़ी लेट स्टार्ट किया था, और जब वो बोलते थे तो ही रिपीटेड हिज वर्ड्स. ठीक है, तो वो हर वर्ड को दो बार बोलते थे. हिज प्लेमेट्स मेड फन ऑफ हिम, और इसकी वजह से उनके जो दोस्त थे वो मजाक उनका उड़ाते थे. हिज पेरेंट्स वर नॉट इवन सो केयरफुल अबाउट हिम, और उनके पेरेंट्स भी जो थे वो ज़्यादा उनको केयरफुल नहीं थे, ज़्यादा केयर नहीं करते थे. बट फ्रॉम हिज चाइल्डहुड ही हैड अ बिग इंटरेस्ट इन साइंस, लेकिन बचपन से ही उनका इंटरेस्ट जो था वो साइंस में था. ही वॉज गुड एट स्टडीज, पढ़ाई में वो अच्छे थे. ही ऑलवेज गॉट गुड मार्क्स, बट ही डिड नॉट लाइक द स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन ऑफ द स्कूल. उनके मार्क्स वगैरह जो थे वो तो ठीक आते थे, लेकिन जो स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन जो था स्कूल का वो उन्हें नहीं पसंद आता था. सो ही लेफ्ट स्कूल फॉर गुड, तो इसलिए उन्होंने सोचा कि स्कूल शायद उन्हें नहीं जाना चाहिए, और उन्होंने स्कूल छोड़ दिया. ही अग्रीड टू स्टडी इन स्विट्जरलैंड विच हैज़ अ लिबरल एटमोसफेयर. ठीक है, तो अब वो स्विट्जरलैंड चले गए जहाँ पर सिचुएशन जो थी वो थोड़ा डिफरेंट था, और बच्चों को थोड़ा सा इंडिपेंडेंस मिल जाती है रिगार्डिंग स्टडीज. There he got interested in a fellow student, Mileva Mark. ठीक है, वहाँ उन्हें एक student पसंद आया जो कि जिनका नाम Mileva Mark है. Later he married her, और बाद में उन्होंने उनसे शादी भी कर ली. He worked on different scientific theories, उन्होंने अलग अलग scientific theories पे काम किया. He was awarded the Nobel Prize for Physics in 1921. 1921 में उन्हें
वर्ल्ड का एक बहुत ही रिनाउंड पॉपुलर और वन ऑफ द टॉप अवार्ड्स में से आता है नोबेल प्राइज, और वो उन्हें फिजिक्स में मिला 1921 में. He was showered with honors and invitations from all over the world. अब क्योंकि उन्हें वर्ल्ड का टॉप क्लास अवार्ड मिला तो उसकी वजह से वो काफ़ी पॉपुलर हो गए थ्रू आउट द वर्ल्ड, और अब उन्हें इन्विटेशंस आते थे इंटरव्यूज के और मिलना चाहते थे सब लोग उनसे. When America dropped atom bombs over Hiroshima and Nagasaki, he was deeply shaken. So he did not like. So he being the scientist, he understood what damage did actually these nuclear bombs did. तो उन्होंने इस चीज़ की, और उन्हें बिल्कुल नहीं अच्छा लगा ये, क्योंकि he was not political, but still he did not like the idea of bombarding Hiroshima Nagasaki. He proposed the formation of the world government. और उन्होंने ये सजेस्ट किया कि पूरे वर्ल्ड की एक गवर्नमेंट होना ज़रूरी है. He worked for the development of peace and democracy in the world until he died in 1955. और उन्होंने अपना काम को और जारी रखा जिसमें वो चाहते थे कि दुनिया में शांति बने रहे, और कब तक वो करते रहे काम, जब तक उनकी मृत्यु नहीं हुई. 1955 में उनकी डेथ हो गई. He is remembered even today as a world's citizen. और क्योंकि उन्होंने एक वर्ल्ड गवर्नमेंट की बात करी थी और उन्होंने कहा था कि पूरी दुनिया में एक गवर्नमेंट होनी चाहिए और जितने भी दुनिया के लोग हैं वो उसके सिटीजन होने चाहिए, जैसे कि कंट्रीज में होता है. उन्होंने वो देश के लिए नहीं और दुनिया के लिए वो चीज़ सजेस्ट करी, इसलिए उन्हें एक वर्ल्ड सिटीजन भी कहा जाता है. ठीक है, अब ये टाइटल की बात करते हैं. ये टाइटल जो है, जो रखा गया है, अ ट्रूली ब्यूटिफुल माइंड, ठीक है, वो कैसे जस्टिफाई होता है. ठीक है, द टाइटल ऑफ दिस बायोग्राफिकल फीचर अ ट्रूली ब्यूटिफुल माइंड इज वेरी अप्रोप्रिएट एज इट एनकंपासेस बोथ द इंटेलिजेंस ऑफ आइंस्टाइन एंड हिज ह्यूमनिस्टिक टेंडेंसीज. ठीक है, तो वो उनकी दिमाग की खूबसूरती को बताता है, क्योंकि उन्होंने बहुत ही बेहतरीन काम किए, ना ही तो सिर्फ अपने साइंस के फील्ड में ही नहीं, और वो एक अच्छे इंसान भी थे. ठीक है, और इंसान का सबसे अच्छा जो ट्रेट होता है दैट इज इट्स ब्रेन. ठीक है, किसी भी इंसान का जो ब्रेन है दैट इज द मोस्ट पावरफुल थिंग. एज अ जीनियस ही मेड एन इमेंस कॉन्ट्रीब्यूशन टू द वर्ल्ड ऑफ साइंस बाय प्रेजेंटिंग स्टार्टलिंग थियोरीज एंड एज अ ह्यूमन बींग ही प्रीच्ड फॉर पीस एंड डेमोक्रेसी. उन्होंने एज अ साइंटिस्ट उन्होंने दुनिया को बहुत सारी साइंटिफिक थियोरीज जो कि हम आज भी पढ़ते हैं, उनका इस्तेमाल करते हैं, वो तो दी ही, साथ में एज अ ह्यूमन बींग उन्होंने विश्व शांति की और डेमोक्रेसी की, डेमोक्रेसी इज लाइक ट्रीटिंग एवरीबडी इक्वल, राइट, उन्होंने ये भी बात कही. दस हिज माइंड वॉज रियली ब्यूटिफुल एंड टीमिंग विद न्यू आइडियाज एंड ह्यूमन कंसर्न्स. तो इसीलिए उनका जो माइंड था वो बहुत ही ब्यूटिफुल था और वो इंसानियत के लिए काम करता था. ठीक है, तो उन्होंने जितनी भी अपने साइंटिफिक थ्योरीज थी वो इस ह्यूमन स्पीशीज और अपने दुनिया को उन्होंने बेहतरीन बनाने के लिए वो साइंटिफिक थ्योरीज थी, साथ ही साथ उन्होंने विश्व में शांति रहे और सब लोगों को एक समानता से देखा जाए ये बात भी कही. सो दिस वॉज हाउ द टाइटल ऑफ दिस बायोग्राफी. ठीक है, तो ये उनके लाइफ स्टोरी है. तो इसका जो टाइटल है अ ट्रूली ब्यूटिफुल माइंड बिल्कुल अप्रोप्रिएट है. ठीक है, लेट्स क्विकली सी द समरी. ठीक है, अल्बर्ट आइंस्टाइन वॉज बॉर्न ऑन मार्च 14, 1879 द जर्मन सिटी ऑफ उल्म. ठीक है, उल्म में, जर्मनी में उनके उनका बर्थ हुआ था 14th March 1879. ही वॉज अ नॉर्मल लुकिंग चाइल्ड, हिज मदर थॉट हिम एन एबनॉर्मल चाइल्ड. ठीक है, हालांकि वो दिखने में तो नॉर्मल बच्चों जैसे ही थे, लेकिन उनकी मदर जो थी वो सोचती थी कि वो जो है नॉर्मल नहीं है, एबनॉर्मल है. ही बिगैन टू स्पीक वेरी लेट. और वो क्यों ऐसा सोचती थी, क्योंकि वो बोलना नहीं सीख रहे थे, बोल नहीं पा रहे थे काफ़ी एज तक. एंड व्हेन ही स्पोक ही रिपीटेड ईच वर्ड ट्वाइस. और वो कुछ वर्ड्स जो बोलते थे वो भी दोहराते थे. ठीक है, जो कि नॉर्मल चिल्ड्रन नहीं करते. The other children made fun of him. और इस वजह से उनका मजाक उड़ाया जाता था, बाकी बच्चे उनका मजाक उड़ाते थे उनके साथ ही.
सो ही यूज टू प्ले ऑल अलोन, इसलिए उनके साथ में कोई खेलता नहीं था और वो अकेले ही खेलते थे. ही लव टू प्ले विद मैकेनिकल टॉयज, और क्योंकि उनका इंटरेस्ट शुरू से ही साइंस में रहा तो इसलिए वो मैकेनिकल टॉयज से खेलना पसंद करते थे. व्हेन ही वाज 6 ईयर्स ओल्ड ही लर्न टू प्ले द वायलिन. ठीक है, जब वो 6 साल के थे तो उन्होंने वायलिन इज अ म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट, वो बजाना सीखा. एल्बर्ट आइंस्टाइन वेंट टू हाई स्कूल इन म्यूनिक, ही वॉज अ गुड स्टूडेंट. ठीक है, म्यूनिक में उनकी पढ़ाई हुई, वो स्कूल गए और वो एक अच्छे स्टूडेंट थे. ही स्कोर्ड गुड मार्क्स इन ऑल सब्जेक्ट्स, और उन्होंने सब सब्जेक्ट्स में अच्छे मार्क्स लेकर के आए. बट ही डिड नॉट लाइक द स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन ऑफ द स्कूल, लेकिन उन्हें जो स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन था स्कूल का वो बिल्कुल पसंद नहीं आता था. ही ऑफन गॉट क्लैश्ड विद हिज टीचर्स सो ही लेफ्ट स्कूल फॉर गुड. ठीक है, और काफ़ी क्योंकि स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन था पर वो उन्हें पसंद नहीं आता था, इसलिए टीचर्स के साथ भी उनका कभी क्लैश हो जाता था. क्लैश इन द सेंस कि क्वारल्स हो जाती थी, ठीक है, कहासुनी हो जाती थी. सो इसीलिए उन्होंने स्कूल जो है वो छोड़ दिया. आफ्टर लॉन्ग डिस्कशंस ही अग्रीड टू कंटिन्यू हिज स्टडी इन स्विट्जरलैंड. अब काफ़ी सोच विचार करने के बाद, बातचीत करने के बाद में कि ऐसे स्कूल नहीं छोड़ना चाहिए, उन्होंने डिसाइड किया कि वहाँ नहीं, वो स्विट्जरलैंड में पढ़ाई करेंगे. ही वॉज हाईली गिफ्टेड इन मैथमेटिक्स एंड इंटरेस्टेड इन फिजिक्स. तो उनका शुरू से ही जो था मैथमेटिक्स जो था वो बहुत अच्छा था और फिजिक्स जो है उनको काफ़ी इंटरेस्टिंग लगता था. आफ्टर पासिंग हाई स्कूल ही ज्वाइंड ज्यूरिख यूनिवर्सिटी. हाई स्कूल से पास करने के बाद में उन्होंने ज्यूरिख यूनिवर्सिटी ज्वाइन कर लिया. देयर ही गॉट इंटरेस्टेड इन अ फेलो स्टूडेंट मिलेवा मैरी. ठीक है, और वहाँ पर उन्हें एक साथी स्टूडेंट मिलेवा मैरी पसंद आई. ही फाउंड एन अलाय इन हर, और उन्होंने उनमें एक साथी ढूंढा. अलाय मीन्स साथी, कंपेनियन. शी वॉज अ यंग सर्ब. ठीक है, अब वो सर्बिया की रहने वाली थी. शी वॉज वेरी इंटेलिजेंट. ठीक है, वो भी बहुत इंटेलिजेंट थी. दे फेल इन लव एंड लेटर दे गॉट मैरिड इन 1903. ठीक है, उन्हें प्यार हुआ और वो 1903 में उन दोनों ने शादी कर ली. एल्बर्ट ग्रेजुएटेड इन 1900 एट द एज ऑफ 21. 1900 में उनकी ग्रेजुएशन कंप्लीट हुई जब वो 21 साल के थे. ही वॉज एन अनएम्प्लॉयड, अब उनके पास जॉब तो थी नहीं. ही वर्कड एज अ टीचिंग असिस्टेंट, तो उन्होंने एक टीचर, एक प्रोफेसर के अंडर में असिस्टेंट की तरह काम करना शुरू कर दिया. इन 1902 ही गॉट द जॉब ऑफ अ टेक्निकल एक्सपर्ट इन अ पेटेंट ऑफिस इन बर्न. उन्हें बर्न में 1902 में एक जॉब मिली, वो जॉब का टाइटल जो था वो था टेक्निकल एक्सपर्ट. हिज जॉब वॉज टू असेस अदर पीपल्स डिस्कवरीज. ठीक है, और उनकी जो जॉब थी वो यही थी कि दूसरे जो लोगों की डिस्कवरी है उसे असेस करना, उसको समझना. ही वॉज सीक्रेटली डेवलपिंग हिज आइडियाज, लेकिन धीरे धीरे उनके दिमाग में भी आइडियाज खुद के आ रहे थे. ही पब्लिश्ड हिज फेमस पेपर इन 1905 ऑन स्पेशल थियोरी ऑफ रिलेटिविटी अकॉर्डिंग टू विच टाइम एंड डिस्टेंस आर नॉट एब्सोल्यूट. उन्होंने वर्ल्ड को एक बहुत ही इंटरेस्टिंग थ्योरी सजेस्ट की 1905 में, व्हेन इट वाज फर्स्ट पब्लिश्ड बाय आइंस्टाइन, राइट. सो लेटर ऑन इट वाज डिस्कवर्ड दैट मोस्ट ऑफ द थिंग्स दैट ही एक्चुअली शोड इन हिज पेपर्स एंड देन दैट ही प्रूव्ड वर एक्चुअली राइट, एंड द पीपल आर स्टिल स्टडिंग ऑन दिस थ्योरी, दिस स्पेशल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी. आइंस्टाइन्स न्यू पर्सनल चैप्टर कोइंसाइडेड विद हिज राइज टू वर्ल्ड फेम. ठीक है, अब उन्होंने ये जो पर्सनल उनकी जो ग्रोथ थी और उन्होंने जो सजेशंस दिए, इसकी वजह से उनको वर्ल्ड में काफ़ी पॉपुलैरिटी मिली. इन 1915 ही हैड पब्लिश्ड हिज जनरल थ्योरी ऑफ रिलेटिविटी विच प्रोवाइडेड अ न्यू इंटरप्रिटेशन ऑफ ग्रेविटी. ठीक है, अब उन्होंने 1915 में जनरल थियोरी ऑफ रिलेटिविटी भी सजेस्ट की और जिससे ग्रेविटी जो है, ठीक है, सो फिजिक्स, दिस इज रिलेटेड टू फिजिक्स. उन्होंने ग्रेविटी का एक नया कॉन्सेप्ट बताया. आइंस्टाइन हैज करेक्टली कैलकुलेटेड इन एडवांस द एक्सटेंट टू विच द लाइट फ्रॉम फिक्स्ड स्टार्स वुड बी रिफ्लेक्टेड थ्रू द सन्स ग्रेविटेशनल फील्ड. और उन्होंने बिल्कुल सही कैलकुलेट करके और ये बताया, एडवांस में ही ये बताया कि जो लाइट है वो कितना एक्सटेंड करेगी. लाइट जो है जब सीधी चल रही है तो वो कितना टर्न कर जाएगी, कितना डेविएट कर जाएगी
because of the gravity of a star. Einstein received the Nobel Prize for Physics in 1921. अब उन्हें 1921 में और Nobel Prize भी मिला. He was showered with honors and invitations from all over the world and lauded by the press. ठीक है, अब उनकी काफ़ी तारीफें हुई. ठीक है, सब लोगों ने उनकी जो साइंस के उन्होंने जो डिस्कवरीज दी, जो उन्होंने थियोरीज दी, उन्हें सब लोगों ने सराहा और उन्हें वर्ल्ड पॉपुलैरिटी मिली. When the Nazis came to power in Germany in 1933, जब 1933 में नाजी फ्रंट फॉर्म हुआ, आइंस्टाइन एमिग्रेटेड टू द यूनाइटेड स्टेट्स. तो आइंस्टाइन जर्मनी छोड़कर और यूएसए शिफ्ट हो गए. फाइव ईयर्स लेटर द डिस्कवरी ऑफ न्यूक्लियर फ्यूजन इन बर्लिन हैड अमेरिकन फिजिसिस्ट इन एन अप्रोर. ठीक है, पाँच साल के बाद में और न्यूक्लियर फ्यूजन, न्यूक्लियर बॉम्बिंग के लिए वो काम कर रहे थे, तो न्यूक्लियर फ्यूजन की जो थी खोज हुई बर्लिन में, और जिससे अमेरिकन फिजिसिस्ट जो थे वो काफ़ी नाराज़ हुए. At the urging of a colleague, Einstein wrote a letter to the American President Franklin D. Roosevelt on August 2, 1939, in which he warned against the danger of atom bombs. ठीक है, अब आइंस्टाइन जो थे, he actually studied physics and he actually knew what big losses can an atom bomb cause. ठीक है, तो इसलिए उन्होंने उस चीज़ को बिल्कुल भी सही नहीं बताते हुए, और अमेरिकन प्रेसिडेंट was Franklin D. Roosevelt at that time, तो उन्हें 2 अगस्त 1939 में एक लेटर लिखा और उन्होंने बताया कि एटम बॉम्ब कितना नुकसानदेही हो सकता है. His words influenced Roosevelt. Roosevelt को उनकी बात समझ में आई. The Americans developed the atomic bomb in a secret project of their own and dropped it on the Japanese cities of Hiroshima and Nagasaki in August 1945. लेकिन अमेरिकन्स ने भी तब तक एटम बॉम्ब बना लिए थे एंड उन्होंने पहला एटम बॉम्ब, वर्ल्ड का जो पहला एटम बॉम्ब है वो हिरोशिमा नागासाकी पे 1945 में गिराया. आइंस्टाइन वाज डीपली शेकन बाय द एक्सटेंट ऑफ द डिस्ट्रक्शन. ठीक है, अब जो उससे नुकसान हुआ दुनिया को और स्पेशली जापान को, तो उसकी वजह से आइंस्टाइन जो थे काफ़ी दुखी हुए. दिस टाइम ही रोट अ लॉन्ग लेटर टू द यूनाइटेड नेशंस. और तब तक यूनाइटेड नेशंस फ्रंट आ चुका था, यूनाइटेड नेशंस वॉज फॉर्म्ड ऑलरेडी. तो उन्होंने यूनाइटेड नेशंस को एक लेटर लिखा. इन इट ही प्रपोज द फॉर्मेशन ऑफ ए वर्ल्ड गवर्नमेंट. और उन्होंने ये सजेस्ट किया कि एक वर्ल्ड गवर्नमेंट होना जरूरी है. आइंस्टाइन गॉट एवर मोर इन्वॉल्व इन पॉलिटिक्स यूजिंग हिज पॉपुलैरिटी टू कैंपेन फॉर पीस एंड डेमोक्रेसी. और हालांकि वो पॉलिटिक्स में कभी नहीं आना चाहते थे बिकॉज ही टोटली डेडिकेटेड हिज लाइफ टू साइंस, बट बिकॉज ही हैड गेन्ड पॉपुलैरिटी इन द वर्ल्ड. ठीक है, तो सब लोग उन्हें जानते थे और उन्होंने काफ़ी साइंस के फील्ड में और इम्पॉर्टेंट डिस्कवरीज की थी. ठीक है, तो इसलिए उस पॉपुलैरिटी का उन्होंने इस्तेमाल किया ताकि लोगों को शांति का मैसेज और डेमोक्रेसी का मैसेज दे सके. When Einstein died in 1955 at the age of 76, he was celebrated as a visionary and a world citizen as much as a scientific genius. ठीक है, जब 1955 में at the age of 76 जब उनकी डेथ हुई, तो वो सिर्फ और सिर्फ एक वर्ल्ड सिटीजन नहीं, जितना ही वो साइंटिस्ट थे उतना ही एक वर्ल्ड सिटीजन की तरह भी ट्रीट किए जाने लगे. Right, so this was about Albert Einstein and his the main events in his life. So this is a summary of those events. Now let us get to the NCERT question answers. All right. ठीक है, तो सबसे पहले बात करते हैं thinking about the text, right? So these are the NCERT questions. So here are some headings for paragraphs in the text. Write the numbers of the paragraphs for each title against the heading. The first one is done for you. ठीक है, तो अब ठीक है, अब जब आप पढ़ेंगे, राइट, सो व्हेन यू विल रीड दिस पैराग्राफ फ्रॉम द बुक, सो वहाँ पर आपको ऐसा जैसे आइंस्टाइन की इक्वेशन मिलेगी, तो आपको बताना है कौन से पैराग्राफ में है. आइंस्टाइन मीट्स हिज फ्यूचर वाइफ, ठीक है, तो वो आपको बताना है कौन से पैराग्राफ में है. राइट, सो दिस इज द एक्सरसाइज एंड यू कैन ईजिली डू इट बाय योरसेल्फ. यू जस्ट नीड टू रीड दिस चैप्टर बाय योर ओन. ठीक है, तो जैसे आप चैप्टर पढ़ेंगे, सो यू विल बी एबल टू फाइंड आउट व्हिच इवेंट इज हैपनिंग इन what paragraph of the chapter.
नेक्स्ट बात कर रहे हैं, सो हु हैड दिस ओपिनियंस अबाउट आइंस्टाइन, ठीक है, तो आइंस्टाइन के बारे में ये बातें किसने कही, सो दीज आर सम रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन चेक, ठीक है, कि कितना आपने ध्यान से और स्टोरी को या चैप्टर को पढ़ा है, ठीक है, तो दीज क्वेश्चन आर बेस्ड इन द सेम. तो अब ये आइंस्टाइन के बारे में ये ओपिनियंस किसके थे, सो ही वॉज बोरिंग, ये ओपिनियन किसका था, ये कौन सोचता था दैट ही वॉज बोरिंग, सो आइंस्टाइन प्लेमेट्स थॉट दैट ही वॉज बोरिंग, ठीक है, तो आइंस्टाइन के जो प्लेमेट्स थे, उनके साथी जो थे खेलने वाले, वो ये सोचते थे कि आइंस्टाइन जो है वो एक बोरिंग इंसान है, ही वॉज स्टूपिड एंड वुड नेवर सक्सीड इन लाइफ. ऐसा कौन सोचता था कि जो आइंस्टाइन है वो इज नॉट इंटेलिजेंट, ही इज स्टूपिड एंड ही विल नेवर गेट सक्सेस इन लाइफ, ऐसा कौन सोचता था, तो आइंस्टाइन हेड मास्टर थॉट दैट ही वॉज स्टूपिड एंड वुड नेवर सक्सीड एनीथिंग इन लाइफ, तो आइंस्टाइन के जो टीचर था वो ऐसे सोचते थे कि आइंस्टाइन जो है वो कभी सक्सेस उनको नहीं मिल पाएगी लाइफ में. ही वॉज अ फ्रीक, ठीक है, ही वॉज अ फ्रीक, फ्रीक इज लाइक अ मैड पर्सन, अ क्रेजी पर्सन, राइट, सो जो कुछ भी कभी भी कर सकता है, राइट, सो ऐसा कौन सोचता था, तो आइंस्टाइन मदर थॉट दैट ही वॉज अ फ्रीक, तो आइंस्टाइन की मदर जो है वो ये सोचती थी कि उनका दिमाग जो है वो सही नहीं है. नेक्स्ट बात कर रहे हैं, एक्सप्लेन व्हाट द रीजंस फॉर द फॉलोइंग आर, ठीक है, तो ये जो इवेंट्स हुए स्टोरी के अंदर, चैप्टर के अंदर, तो इनके क्या रीजंस रहे इन्हें समझाना है. सो आइंस्टाइन लीविंग द स्कूल इन म्यूनिक फॉर गुड, ठीक है, तो उन्होंने जो म्यूनिक का स्कूल है वो छोड़ा था, उसके पीछे क्या रीजन था, आइंस्टाइन लेफ्ट द स्कूल इन म्यूनिक फॉर गुड बिकॉज ही हेटेड द स्कूल्स रेजिमेंटेशन, ठीक है, तो स्कूल के जो डिसिप्लिन थे जो थे वो उन्हें नहीं पसंद आते थे, इसीलिए उन्होंने वो स्कूल जो है वो छोड़ दिया था. आइंस्टाइन वॉन्टिंग टू स्टडी इन स्विट्जरलैंड रादर देन इन म्यूनिक, तो म्यूनिक की बजाय वो स्विट्जरलैंड में उन्होंने पढ़ना पसंद किया, उसके पीछे क्या रीजन था, तो आइंस्टाइन वॉन्टेड टू स्टडी इन स्विट्जरलैंड रादर देन म्यूनिक बिकॉज इट वॉज अ मोर लिबरल सिटी, स्विट्जरलैंड वॉज अ मोर लिबरल सिटी देन म्यूनिक, ठीक है, तो म्यूनिक के अंदर जो थे बाउंडेशन ज़्यादा थी, डिसिप्लिन ज़्यादा थे, और स्विट्जरलैंड में ऐसा नहीं था, तो इट वॉज अ लिबरल सिटी, लिबरल मतलब आज़ादी थी वहाँ पर. नेक्स्ट इज आइंस्टाइन सीइंग इन मिलेवा एंड अलाय, मिलेवा को उन्होंने एक साथी की तरह देखा, उसके पीछे क्या रीजन था, तो आइंस्टाइन फाउंड इन मिलेवा एंड अलाय बिकॉज शी लाइक हिम डिसअप्रूव्ड ऑफ द फिलिस्टीन्स और द पीपल हु डिड नॉट लाइक आर्ट लिटरेचर और म्यूजिक, ठीक है, तो आइंस्टाइन को मिलेवा के अंदर एक साथी नजर आया, क्यों, क्योंकि आइंस्टाइन की ही तरह वो भी फिलिस्टीन्स जो हैं उनको डिसअप्रूव करती थी, और जो लोग आर्ट लिटरेचर और म्यूजिक नहीं पसंद करते थे तो उन्हें भी डिसअप्रूव करते थे, ठीक है, तो जो लोग आर्ट लिटरेचर म्यूजिक नहीं पसंद करते थे उन लोगों को आइंस्टाइन भी नहीं पसंद करते थे, और सेम केस था मिलेवा के साथ में, तो इसलिए आइंस्टाइन को लगा कि मिलेवा और उनके ख्यालात मिलते हैं और वो दोनों एक अच्छे कंपेनियन, एक अच्छे साथी बनेंगे. नेक्स्ट इज व्हाट डू दीस tell you about Einstein, ठीक है, तो these things tell us about Einstein that he loved freedom, तो ये सब बातें जो हैं इन सब से क्या पता चलता है Einstein से, इसका क्या reason है, तो Einstein के बारे में ये पता चलता है that he loved freedom, he was a liberal and cultured person, ठीक है, and because उन्होंने art और literature को बढ़ावा दिया और जो लोग पसंद करते थे वो उन लोगों को पसंद करते थे, तो इसीलिए उन्हें एक तो कल्चर में इंटरेस्ट था, उन्हें उनकी लिबरल थिंकिंग थी क्योंकि वो बहुत ज़्यादा रूल्स और रेगुलेशंस को उन्होंने नहीं फॉलो करना पसंद किया, तो इसलिए वो एक लिबरल इंसान थे और उन्हें आज़ादी पसंद थी. नेक्स्ट इज व्हाट डिड आइंस्टाइन कॉल हिज डेस्क ड्रॉअर एट द पेटेंट ऑफिस, व्हाई, ठीक है, तो अब जहाँ पर वो जॉब करते थे, ठीक है, एज अ पेटेंट ऑफिसर, ठीक है, तो वो जगह पर उन्होंने जो उनका डेस्क था उसका जो ड्रॉअर था उसका एक नाम रखा हुआ था, वो नाम क्या था और क्यों, आइंस्टाइन कॉल्ड हिज डेस्क ड्रॉअर एट द पेटेंट ऑफिस द ब्यूरो ऑफ थियोरेटिकल फिजिक्स, दिस वाज बिकॉज द ड्रॉअर वाज वेयर ही यूज्ड टू स्टोर हिज सीक्रेटली डेवलप्ड आइडियाज, तो ठीक है, तो वो क्या बोलते थे, ब्यूरो ऑफ थियोरेटिकल फिजिक्स उन्होंने नाम रखा हुआ था उस ड्रॉअर का, क्योंकि उस ड्रॉअर के अंदर वो अपने सीक्रेट्स जो है वो स्टोर करके रखते थे, ठीक है, वो अपने जो उनके जो आइडियाज़ थे जो जिनके ऊपर वो खुद पर्सनली काम कर रहे थे वो आइडियाज़ वो वहाँ पर स्टोर करके रखते थे उस ड्रॉअर के अंदर, तो इसलिए उन्होंने नाम रखा ब्यूरो ऑफ थियोरेटिकल फिजिक्स. नेक्स्ट इज व्हाई डिड आइंस्टाइन राइट अ लेटर टू फ्रैंकलिन रूजवेल्ट, फ्रैंकलिन रूजवेल्ट को आइंस्टाइन ने लेटर क्यों लिखा,
Einstein wrote a letter to Franklin Roosevelt to warn about bomb effect and also wanted to encourage them to make a bomb to utilize its destruction potential. ठीक है, और आइंस्टाइन ने रूजवेल्ट को लेटर लिखा था क्योंकि वो बताना चाहते थे कि ये जो बॉम्ब है जो कि जर्मनी ने और बना रही है इससे कितना नुकसान हो सकता है. साथ ही वो आइडिया भी देना चाहते थे कि अगर इसका खुद हम इस्तेमाल करें, ठीक है, इसका अगर अमेरिका खुद इस्तेमाल करे, क्योंकि वो उस वक्त अमेरिका ही रह रहे थे, तो कितना फ़ायदा हो सकता है ड्यूरिंग द वॉर. How did Einstein react to the bombing of Hiroshima Nagasaki? लेकिन Hiroshima Nagasaki की bombing के ऊपर उनका क्या reaction था? So Einstein was deeply shaken by the disaster of Hiroshima and Nagasaki. और he was deeply shaken मतलब उनको बहुत दुख हुआ. He wrote a public missive to the United States. He proposed the formation of a world government to stop nuclear weapons. ठीक है, तो उन्होंने world government बनाने की बात कही. ठीक है, वर्ल्ड गवर्नमेंट अगर बन जाएगा तो देश आपस में लड़ाई नहीं करेंगे, राइट, बिकॉज एवरीबडी वुड बी अ सिंगल सिटीजन फॉर दिस होल वर्ल्ड एंड नॉट जस्ट वेरियस सिटीजन्स ऑफ डिफरेंट कंट्रीज. ठीक है, तो इसलिए उन्होंने वर्ल्ड गवर्नमेंट बनाने के लिए सजेशन दिया और उन्होंने ये भी लोगों के लिए एक पब्लिक मैसेज निकाला, एक मैसेज निकाला जिसके अंदर उन्होंने अपना दुख जाहिर किया और उन्होंने न्यूक्लियर वेपन्स को भी काम बंद करने के लिए लोगों को जो कंट्रीज हैं उन्हें लिखा, उन्हें सजेस्ट किया कि न्यूक्लियर वेपन्स पे काम नहीं करें. व्हाई डज द वर्ल्ड रिमेंबर आइंस्टाइन एज अ वर्ल्ड सिटीजन? ठीक है, तो अब जो दुनिया है उसमें दुनिया में उन्हें वर्ल्ड सिटीजन क्यों माना गया है? आइंस्टाइन इज रिमेंबर्ड एज अ वर्ल्ड सिटीजन एज मच एज अ जीनियस साइंटिस्ट बिकॉज ऑफ हिज एफर्ट्स टुवर्ड्स वर्ल्ड पीस एंड डेमोक्रेसी एंड फॉर हिज क्रूसेड अगेंस्ट द यूज ऑफ आर्म्स. ठीक है, सो ही वॉज टोटली अगेंस्ट मिलिटरिज्म. तो आइंस्टाइन डिड नॉट लाइक मिलिट्रीज. ठीक है, ही वाज टोटली अगेंस्ट देम. तो वो वेपन्स और स्पेशली जो ऐसे वेपन्स हैं जिससे कि लाखों करोड़ों जानें एक साथ जा सकती हैं, लाइक वेपन्स ऑफ मास डिस्ट्रक्शंस. ठीक है, तो उनके अगेंस्ट थे वो और वो वर्ल्ड पीस और डेमोक्रेसी की बात करते थे, इसीलिए उन्हें वर्ल्ड सिटीजन की तरह देखा जाता है. Now here are some facts from Einstein's life. Arrange them in a chronological order. ठीक है, अब वो जो facts हैं उनको एक sequence में arrange करना है कि जो पहले घटना घटी वो and then उसकी next like that. Right, so जो मतलब basically so what you will read and understand from this chapter you would have to write in the sequence in the correct sequence. Right, so these are jumbled up instances but you need to align them sequentially. ठीक है, जैसे सबसे पहले तो ही वॉज बॉर्न इन जर्मनी, नेक्स्ट ही अटेंड्स हाई स्कूल इन म्यूनिक, लाइक दैट. ऑलराइट, सो यू शुड बी एबल टू डू इट व्हेन यू विल रीड द चैप्टर योरसेल्फ. आई हाईली रिकमेंड दैट यू रीड द चैप्टर योरसेल्फ बिकॉज इट विल गिव यू अ बेटर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द चैप्टर. ऑलराइट, नाउ हियर आर सम मोर. Here are some sentences from the story. Choose the word from the brackets which can be substituted for the italicized words in the sentences. ठीक है, तो अब क्या है, ये जो सेंटेंस दिया हुआ है इसके अंदर एक वर्ड जो है वो इटैलिसाइज है. इटैलिसाइज मतलब वो थोड़ा टिल्ट करके लिखा हुआ है. ठीक है, अब और ये जो ब्रैकेट में वर्ड्स दिए हुए हैं इनमें से चूज करना है कि कौन सा एग्जैक्ट वर्ड फिट होगा उस वर्ड की जगह जो कि टिल्ट करके लिखा है, इटैलिक्स में लिखा है. ठीक है, नेक्स्ट देखते हैं. अ फ्यू ईयर्स लेटर द मैरिज फॉल्टर्ड. ठीक है, तो कुछ सालों के बाद जो है मैरिज जो है वो फॉल्टर हो गया. फॉल्टर होने का मतलब क्या है? बिकेम वीक. स्टूडेंट्स, इन ऑर्डर टू डू दिस एक्सरसाइज आई रिकमेंड दैट यू यूज अ डिक्शनरी. राइट, यू जस्ट नीड टू यूज अ डिक्शनरी एंड यू शुड बी एबल टू यूज दिस एक्सरसाइज. Also, I'll suggest that you should learn these words because this will enhance your vocabulary. ठीक है, तो vocabulary आपकी अगर strong हो जाएगी तो आपकी English subject के ऊपर command आ जाएगी. ठीक है, तो English language जो है आपको बहुत convenient लगने लगेगी. ठीक है, so you should learn these words and their meanings as well. Right, so you can use a dictionary and complete this. Next.
complete the sentences below by filling in the blanks with suitable participle clauses. The information that has to be used in the phrases provided in the sentence in brackets. ठीक है, तो अब क्या करना है, इसके अंदर क्लॉजेस का इस्तेमाल करना है, क्लॉजेस. और ये देखिए, ये जो सेंटेंस दे रखा है इसको एक क्लॉज के फॉर्म में कन्वर्ट करना है और इस फिल इन द ब्लैंक में फिट करना है. एक एग्जांपल दिखा देता हूँ. ठीक है, सो डैश द फायर फाइटर्स फाइनली पुट आउट द फायर. ठीक है, और दे वर्कड अराउंड द क्लॉक. ठीक है, तो अब इसको क्लॉज में अगर कन्वर्ट करेंगे, सो दिस इज एक्चुअली ग्रामर बेस्ड एक्सरसाइज. तो आपको क्या करना है, सेंटेंस को क्लॉज में कन्वर्ट करना है. ठीक है, और क्लॉज क्या होता है, विच इज अ पार्ट ऑफ अ सेंटेंस, राइट. इट कैन हैव इट्स इंडिपेंडेंट मीनिंग और इट मे डिपेंड ऑन द रिमेनिंग पार्ट ऑफ द सेंटेंस. ठीक है, तो अगर इंडिपेंडेंट मीनिंग होगा तो देन इट विल बी एन इंडिपेंडेंट क्लॉज, और अगर वो इंडिपेंडेंट नहीं होगा, अगर वो दूसरे पार्ट पे, सेंटेंस का जो दूसरा पार्ट है उस पर डिपेंड करेगा, सो देन इट इज डिपेंडेंट क्लॉज. ऑलराइट, सो क्लॉजेस भी है, हम पढ़ेंगे लेटर ऑन. However, for now, let's just see this. So, अब इसका आंसर क्या होगा? Working round the clock. So, working round the clock. It does not have a dependent meaning. It does not have an independent meaning of its own. ठीक है? तो ये क्या है? ये sentence, ये जो clause है, ये depend करेगा किसी दूसरे portion पे sentence के. अगर ये मान लीजिए सिर्फ और सिर्फ working round the clock. ठीक है? अगर सिर्फ और सिर्फ ये sentence होता है, सो इट इज़ नॉट करेक्ट, इट्स नॉट ग्रामेटिकली परफेक्ट. ठीक है, तो इसमें क्या है, इसके अंदर सेंटेंस जो है वो कंप्लीट नहीं है, इनकम्प्लीट है. सो दैट इज वाई दिस इज अ डिपेंडेंट क्लॉज. ठीक है, सो विल बी स्टार्टिंग फर्दर, बट फॉर नाउ यू कैन सी दिस आंसर. सो वर्किंग राउंड द क्लॉक मतलब कि राउंड द क्लॉक वर्किंग का मतलब क्या होता है, देखिए कि 24 घंटे काम करना, राइट. तो हम पूरे टाइम पे काम करना, ठीक है, तो कभी आराम नहीं करना. ठीक है, नेक्स्ट इज शी वॉच्ड द सनसेट अबव द माउंटेन. एंड क्या बात है जिसको क्लॉज में कन्वर्ट करना है, तो ब्रैकेट में लिखा है शी नोटिस द कलर्स ब्लेंडिंग सॉफ्टली इनटू वन अनदर. तो इसका आंसर होगा, ठीक है, शी वॉच्ड द सनसेट अबव द माउंटेन नोटिसिंग द कलर्स ब्लेंडिंग सॉफ्टली इनटू वन अनदर. ठीक है, अब अगर सिर्फ और इतने पोर्शन की बात करें, ठीक है, जो हाईलाइटेड पोर्शन है, दैट इज नोटिसिंग द कलर्स ब्लेंडिंग सॉफ्टली इनटू वन अनदर, राइट. सो दिस इज नॉट अ कंप्लीट सेंटेंस. सो दिस पार्ट ऑफ द सेंटेंस डिपेंड्स ऑन दिस पार्ट ऑफ द सेंटेंस. ठीक है, तो इसीलिए ये भी डिपेंडेंट क्लॉज है. ऑलराइट, सो इस तरीके से आपको एक्सरसाइज कंप्लीट करना है. ऑलराइट, सो दैट इज इट, दैट इज द होल चैप्टर. जस्ट एक चीज रह जाती है विच इज वेरी इंपॉर्टेंट ऑन एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू, विच इज द कैरेक्टर स्केच. ठीक है, तो इससे कैरेक्टर स्केच क्या मिलता है हमें, कि आइंस्टाइन के बारे में क्या क्या इन्फॉर्मेशन हमें मिल रही है इस चैप्टर से. Alright, so Albert Einstein has been portrayed as a great intellectual genius and a peace-loving human being with liberal ideas. ठीक है, तो आइंस्टाइन जो है वो बहुत ही इंटेलेक्चुअल थे, ठीक है, इंटेलिजेंट थे, साथ ही वो पीस लविंग भी थे, वो उन्हें शांति भी पसंद थी, उन्हें बिल्कुल भी मिलिटरिज्म के तो टोटली अगेंस्ट थे. ठीक है, और क्या थे, और लिबरल आइडियाज थे. लिबरल आइडियाज मतलब कि विचारों में और आज़ादी रखना पसंद करते थे. एज एन इंटेलेक्चुअल ही क्रिएटेड अ रेवोल्यूशन इन द फील्ड ऑफ साइंस, पर्टिकुलरली फिजिक्स. और वो क्योंकि इतने इंटेलिजेंट थे तो उन्होंने फिजिक्स की बहुत सारी और ऐसी डिस्कवरीज दी जिससे कि आज हम काफ़ी चीज़ें उसके फ़ायदे उठा पा रहे हैं. Among human beings, he spread the message of love, liberty and peace. ठीक है, और human beings में उन्होंने प्यार, आज़ादी और peace, शांति, इसकी बातें कहीं. उन्होंने मैसेज दिया सभी को कि लड़ाई नहीं करके और शांति और प्यार से रहना चाहिए. During his childhood, Einstein did not show any traces of intelligence. जब हालांकि जब वो छोटे बच्चे थे तो उनके जो intelligent ब्रेन था ये कुछ दिख नहीं रहा था. ठीक है, तो कोई भी जो था वो यही सोचता था कि ये जो है ये नॉर्मल चाइल्ड नहीं है, एबनॉर्मल है और इसके दिमाग की हालत ठीक नहीं है. ही वॉज अ स्लो चाइल्ड हु स्टार्टेड स्पीकिंग वेरी लेट. ठीक है, और वो बचपन से ही जो थे वो काफ़ी स्लो थे क्योंकि उन्होंने काफ़ी चीज़ें जो थी वो लेट सीखी थी, स्पेशली बोलना.
Even his mother considered him to be a freak, and the headmaster of his school had such a negative opinion about him that he stated that Einstein would never achieve success in any career that he chose. ठीक है, अब उनकी मदर खुद यहाँ तक की बोलती थी कि वो फ्रीक है, he was not with his mind, he was not with his brains. और उनके हेडमास्टर जो हैं, टीचर जो थे, वो भी ये बात बोलते थे कि उन्हें कभी सक्सेस नहीं मिल पाएगी क्योंकि उनकी दिमागी हालत ठीक नहीं है. However, Einstein proved to be a good student as he had an interest and skills in mathematics and physics and he also scored in all other subjects. ठीक है, हालांकि वो एक अच्छे स्टूडेंट थे, बाद में उनके मार्क्स जो थे वो काफ़ी अच्छे आने लगे सारे सब्जेक्ट्स में, और स्पेशली मैथमेटिक्स और फिजिक्स में उन्होंने काफ़ी इंटरेस्ट दिखाया. Einstein's love for freedom dated back to his school days. ठीक है, और आज़ादी कब से वो चाहते थे. ठीक है, तो आज़ादी जो थी उनको पसंद थी वो कब से थी, तो जब वो खुद स्कूल में थे. He felt suffocated in his school in Munich because of excessive discipline. क्योंकि उनके बहुत ज़्यादा discipline था Munich में school में, तो इसलिए उन्हें बहुत suffocation महसूस होता था, वो अपने आप को आज़ाद नहीं महसूस करते थे. He opted to study in Switzerland in a school with a liberal environment. और इसलिए उन्होंने चूज़ किया कि स्विट्ज़रलैंड में, जो कि एक लिबरल सिटी है, वहाँ पर जा कर के रहेंगे. He left Germany for America when the dictatorial Nazis took over because he was averse to every type of authority. ठीक है, उन्होंने जर्मनी को छोड़ दिया 1933 में जब नाजी फॉर्मेशन हुआ. ठीक है, जब नाजी आर्मी बनी तो उन्होंने जर्मनी को छोड़ दिया क्योंकि वो बिल्कुल भी किसी भी ऐसे तरीके की फोर्स के सपोर्ट में नहीं थे. ही एक्चुअली गेस्ड कि अब कुछ गलत होने वाला है, जो नाजी आर्मी फॉर्मेशन हुआ है उसके बाद में कुछ गलत होने वाला है, एंड ही वॉज टोटली अगेंस्ट दैट टाइप ऑफ वॉर, तो इसलिए उन्होंने जर्मनी छोड़ दिया. दो अ ग्रेट साइंटिस्ट, आइंस्टाइन वॉज अ लवर ऑफ आर्ट्स एंड लिटरेचर. हालांकि वो देखो एक बहुत बड़े साइंटिस्ट थे, लेकिन फिर भी उन्हें आर्ट और लिटरेचर बहुत पसंद था. ठीक है, उन्हें पढ़ना बहुत पसंद था और उन्हें क्रिएटिविटी जो थी बहुत पसंद थी. ही वॉज अगेंस्ट फिलिस्तीनिज्म. ठीक है, और फिलिस्तीनिज्म क्या होता है, ठीक है, इग्नोरेंस ऑफ होस्टिलिटी टूवर्ड्स और होस्टिलिटी टूवर्ड्स आर्ट एंड कल्चर. ठीक है, आर्ट और कल्चर को नहीं बढ़ावा देना और उस चीज़ को रोकना. ठीक है, तो दैट इज फिलिस्तीनिज्म, और उसके वो टोटली अगेंस्ट थे. ही एक्चुअली वॉन्टेड कि हर कोई जो है वो आर्ट, किसी ना किसी तरीके की आर्ट और पढ़े समझे और लिटरेचर पढ़े समझे. ही फेल इन लव विद अ सर्बियन गर्ल मिलेवा मेरिक बिकॉज शी हैड सिमिलर आइडियाज अबाउट आर्ट. और उन्हें मिलेवा से प्यार हो गया क्योंकि मिलेवा के भी सिमिलर थॉट्स थे. एज अ साइंटिस्ट हिज थियोरीज ऑफ रिलेटिविटी एंड ग्रेविटी क्रिएटेड अ स्टियर इन द वर्ल्ड ऑफ साइंस. ठीक है, और एज अ साइंटिस्ट उनकी जो थियोरीज थी, जो कि थियोरी ऑफ रिलेटिविटी थी और जो ग्रेविटी से रिलेटेड उन्होंने थियोरी दी थी, तो वो जो था उससे पूरा जो वर्ल्ड है उसको बेनिफिट मिले और पूरे वर्ल्ड में एक रिवोल्यूशन आया. ही वॉज अवॉर्डेड द नोबेल प्राइज एंड गॉट न्यूमरस अदर ऑनर्स. ठीक है, और उन्हें नोबेल प्राइज और बहुत सारे अवार्ड दूसरे भी मिले. आइंस्टाइन वॉज अ ग्रेट लवर ऑफ मैनकाइंड. यही नहीं, उन्हें मानवता से भी बहुत प्यार था. ही वॉन्टेड अ वर्ल्ड गवर्नमेंट. उन्होंने वर्ल्ड गवर्नमेंट फॉर्मेशन की लिए प्रपोज किया था. ही वॉज परटर्ब्ड बाय द डिस्ट्रक्टिव यूज ऑफ साइंस व्हेन द एटम बॉम्ब वॉज ड्रॉप्ड ओवर हिरोशिमा एंड नागासाकी. ठीक है, और ही वॉज परटर्ब्ड मीन्स कि उन्हें बहुत दुख हुआ था. ठीक है, अंदर से उन्हें बहुत ही दुख हुआ था जब हिरोशिमा नागासाकी पर बॉम्ब गिराए थे, और उन्हें ऐसा फील हुआ था कि साइंस का मिसयूज़ किया गया है. सो ही वॉज सपोर्टिंग साइंस, बट बिकॉज ऑफ साइंस ही वो न्यूक्लियर बॉम्ब जो थी फॉर्मेशन हुई और न्यूक्लियर बॉम्ब जो है वो गिराए गए और लाखों करोड़ों लोगों की जान गई, और इसकी वजह से वो काफ़ी डिस्टर्ब हुए. ही स्पेंड द रेस्ट ऑफ हिज लाइफ स्प्रेडिंग द मैसेज ऑफ पीस एंड डेमोक्रेसी. ठीक है, इसलिए उन्होंने जो अपनी बाकी की ज़िंदगी थी उसके बाद अपनी पॉपुलैरिटी, अपना फेम को यूज़ करके और लोगों में शांति और प्यार और डेमोक्रेसी का मैसेज लाने की कोशिश की.
Thus, Einstein traits as a scientific genius and a peace-loving human being with a deep love for freedom are amply highlighted in this biographical account. ठीक है, और इस बायोग्राफी में इनके आइंस्टाइन की लाइफ स्टोरी में और एज अ ग्रेट साइंटिस्ट उन्हें बताया गया है, पीस लविंग ह्यूमन बताया गया है, डीप लव फॉर फ्रीडम बताया गया है, ये सारी चीज़ें उनके इस बायोग्राफी में हाईलाइट की गई हैं. राइट, सो दिस वॉज वॉट वी गॉट टू नो फ्रॉम दिस चैप्टर अबाउट एल्बर्ट आइंस्टाइन. नाउ लेट मी टेक यू टू द नेक्स्ट चैप्टर इन इंग्लिश, which is also an interesting story, and that is an Indian interesting story. The name of the story is The Snake and the Mirror. All right, so The Snake and the Mirror, let's first of all introduce the chapter to you. So this is an interesting story. It is about a doctor's encounter with a snake. ठीक है, एक बहुत interesting story है और ये बात करती है कि कैसे एक doctor का सामना होता है एक सांप के साथ. The doctor lived in a small rented room full of rats. ठीक है, doctor जो है वो रहता था एक छोटे से किराए के कमरे में और उस कमरे में बहुत सारे चूहे थे. One night he was reading a book. केरस, अब एक रात को जब वो किताब पढ़ रहे थे, केरोसिन लैम्प वॉज बर्निंग ऑन द टेबल. ठीक है, और एक जो लालटेन है वो चल रही थी कहाँ, टेबल के ऊपर, और वो लालटेन की रोशनी में पढ़ाई कर रहे थे, कुछ पढ़ रहे थे. देर वॉज ऑल्सो अ लार्ज मिरर ऑन द टेबल, और टेबल के ऊपर एक बड़ा सा कांच रखा था, मिरर रखा था. सडनली समथिंग फेल ऑन द बैक ऑफ द चेयर, और तभी उन्हें अचानक से आवाज़ आती है और उन्हें पता, ऐसा महसूस हुआ, ऐसा उनको इंट्यूशन हुआ कि कोई चीज़, कोई हैवी चीज़ जो है उनकी कुर्सी के पीछे गिरी है. ही टर्न टू सी व्हाट इट वाज, ही फ्रोज विद फियर व्हेन ही सॉ दैट इट वाज अ बिग स्नेक. ठीक है, तो उन्होंने पीछे मुड़ करके देखने की कोशिश करी, लेकिन जब तक वो मुड़े और देखते तो उन्होंने ये देखा कि वो एक काफ़ी बड़ा एक सांप था जो कि कुर्सी से और ऊपर भी वापस चढ़ गया था उनकी कुर्सी पर जिसपे वो बैठे थे. द स्नेक देन कॉइल्ड इटसेल्फ अराउंड द डॉक्टर्स लेफ्ट आर्म. ठीक है, कुर्सी से ऊपर चढ़ के और डॉक्टर जो कुर्सी पर बैठे हुए थे और पढ़ रहे थे कुछ, तो उनके हाथ के ऊपर कॉइल कर लिया. ठीक है, तो सांप ने और उनके हाथ के ऊपर कॉइल बना ली. द डॉक्टर प्रेड टू गॉड, और उस वक्त उनके पास में और कोई चारा नहीं था, सिर्फ वो भगवान का ही नाम ले रहे थे. Then the snake looked into the mirror on the table. ठीक है, तब उस स्नेक ने और मिरर जो टेबल पे मिरर रखा था उसके अंदर देखा. Luckily the snake liked its own image in the mirror. ठीक है, और किस्मत की बात है कि स्नेक को खुद की इमेज उस मिरर के अंदर पसंद आई. It wanted to have a closer look at its image. और उन्हें उस सांप को उस अपनी इमेज पे मिरर के अंदर उसने देखा, अपनी इमेज जब देखी तो उसको थोड़ा सा और पास गया मिरर के उसको देखने के लिए. सो इट अनकॉइल्ड इटसेल्फ फ्रॉम द आर्म एंड केम ऑन द टेबल, और उसने अपने आप को क्योंकि मिरर के अंदर देखना चाहता था इसलिए उसने डॉक्टर के हाथ को छोड़ा और वो टेबल के ऊपर जा बैठा. द डॉक्टर एट वंस गॉड एंड रैन आउट ऑफ द रूम, और जैसे ही डॉक्टर का हाथ वहाँ से उसने सांप ने छोड़ा, डॉक्टर तुरंत खड़ा हुआ, अपनी कुर्सी छोड़ी और भाग कर उछलता कूदता भागता हुआ सीधा रूम से बाहर निकला. He spent the night at the house of one of his friends. और वो सीधा जा कर के अपने दोस्त के घर पर रुका, और वो डॉक्टर जो था वो रात को उसने अपने दोस्त के यहाँ पर नाइट स्पेंड की. द नेक्स्ट मॉर्निंग ही केम बैक टू हिज रूम, अब अगले सुबह जब वो अपने कमरे में वापस आया, ही वॉज शॉक्ड टू फाइंड दैट ड्यूरिंग द नाइट सम थीफ हैड टेकन अवे एवरीथिंग फ्रॉम हिज रूम. ठीक है, और जब वो अगली सुबह वापस आए तो डॉक्टर ने देखा कि कोई चोर आकर के और उनका सारा सामान चोरी करके ले गया. ठीक है, छोटा सा कमरा था, बहुत ज़्यादा सामान तो नहीं था, लेकिन जो भी सामान था डॉक्टर के पास में वो सब सामान चोरी करके वो चोर ले गया. राइट, अब क्या है थीम, क्या आइडिया है इस स्टोरी का, वो देखते हैं. द ह्यूमरस एनेक्डॉट रिवॉल्व अराउंड द थीम ऑफ ह्यूमन वैनिटी एंड फियर्स एंड हाउ दे अफेक्ट पीपल. अब ये जो किस्सा है, ये एनेक्डोट जो है, ये जो किस्सा है डॉक्टर के साथ में जो हुआ घटी घटना, ठीक है, ये बात कर रही है ह्यूमन वैनिटी एंड फियर्स, जो मन में जो भय होता है इंसान के, जो डर है. ठीक है?
ठीक है, ये उसकी बात करती है और उसकी वजह से क्या इंसान के लाइफ में चेंजेज आ जाते हैं, कैसे उसकी लाइफ जो है वो चेंज हो जाती है उन डरों की वजह से. द नरेटर इज अ होम्योपैथ डॉक्टर हु इज स्ट्रगलिंग विद हिज पॉवर्टी एंड स्लगिश प्रैक्टिस. ठीक है, अब ये नरेटर जो है ये एक डॉक्टर तो है पर ये होम्योपैथी के डॉक्टर है. ठीक है, तो इसलिए इनके बहुत ज़्यादा पैसा नहीं है इनके पास में. ठीक है, होम्योपैथी जो है दैट इज अ ब्रांच ऑफ साइंस, राइट, तो मेडिकल साइंस की ही एक ब्रांच है. ठीक है, और उसे भी काफ़ी लोग स्टडी करते हैं, उसमें भी काफ़ी ट्रीटमेंट्स हैं. ठीक है, तो ये वही स्टडी कर रहे थे और वही प्रैक्टिस कर रहे थे, लेकिन इनके पास में बहुत ज़्यादा पैसे नहीं थे. Nonetheless, he is vain about his looks with or without his mustache and beard and has the ambition of looking more and more handsome. ठीक है, और उतना ही नहीं, उसके अलावा उन्हें अपने looks के ऊपर भी बहुत ज़्यादा ख्याल उसको डॉक्टर को आते हैं कि वो मूछ के साथ कैसा दिखेगा, वो दाढ़ी के साथ कैसा दिखेगा और वो और ज़्यादा handsome कैसे हो सकता है. He also hopes to marry and lead a happy life. और डॉक्टर ने ये भी सोचा कि कैसे वो शादी करके अपनी वाइफ के साथ में अच्छी खुशी की ज़िंदगी बिताएगा. द सडन अराइवल ऑफ अ स्नेक ऑन द सीन टर्न्स हिम पेल विद फियर बट समहाउ ही मैनेजेस टू कीप हिज काम. ठीक है, अब इतनी सारी घटना हो रही है, ये सब ख्यालात तो उसके मन में चल रहे हैं डॉक्टर के, और सडनली उसके हाथ के ऊपर स्नेक चढ़ जाता है, स्नेक चढ़ गया उसके हाथ के ऊपर ऐसे लपेट करके बैठ जाता है. ठीक है, जिसकी वजह से ही टर्न्स पेल विथ फियर. ठीक है, तो वो जो है वो बिल्कुल उसका जो रंग है जो फीका पड़ जाता है और उसको बहुत ज़्यादा डर जाता है, पैनिक कर जाता है वो. ठीक है, बट समहाउ ही मैनेजेस टू कीप हिज काम. लेकिन वो फिर भी बहुत ज़्यादा पैनिक नहीं करता, मन ही मन तो बहुत डर चल रहा होता है, उसकी धड़कने भी बहुत तेज़ हो जाती हैं, लेकिन फिर भी वो अपने आप को काम रखता है ऐसी सिचुएशन में. Meanwhile, attracted by the mirror, the snake decides to ignore him. ठीक है, और इसी बीच क्या होता है, जो स्नेक है वो देखता है कि सामने मिरर रखा है और मिरर में अपनी खुद की इमेज देखता है, तो उसका हाथ छोड़ करके और टेबल पे मिरर के सामने बैठ जाता है. द नरेटर टेक्स दिस अपॉर्चुनिटी टू मेक गुड एस्केप. ठीक है, और इसी बात का जो नरेटर है फ़ायदा उठाता है और कुर्सी को फेंकता हुआ और कूदता हुआ वहाँ से भाग जाता है. द स्नेक अपीयर्स टू बी ऑलमोस्ट एज बीन एज द डॉक्टर हिमसेल्फ. ठीक है, तो स्नेक जो है वो भी ठीक है इस तरीके से ही सोच रहा है जैसे डॉक्टर थोड़ी देर पहले सोच रहा होता कि मिरर में देख करके कि अगर उसकी मूछ होती, उसकी दाढ़ी होती, अगर वो और थोड़ा हैंडसम होता तो उसके मन में ऐसे ख्याल चल रहे थे और स्नेक के भी मन में शायद यही ख्याल चल रहे होंगे, इसलिए वो मिरर के सामने जाकर बैठ गया. एंड अ लाइट थीम इन द स्टोरी इज हाउ क्राइसिस मेक पीपल टर्न टू गॉड फॉर हेल्प. ठीक है, इसी के साथ में बीच में ये भी बात बताई गई है कि डॉक्टर जब उसके हाथ पर और वो सांप जो है बैठ जाता है तब डॉक्टर को भगवान की याद आती है. ठीक है, तो इसलिए ये भी बात बताई जा रही है कि भले ही नॉर्मल सिचुएशन में जो है भगवान जो है वो भले याद आए या नहीं आए पर समस्या में तो ज़रूर भगवान की याद आती है. नेक्स्ट इज टाइटल. ठीक है, अब इस स्टोरी के टाइटल की बात करें, द स्नेक एंड द मिरर. The story is appropriately titled The Snake and the Mirror for it relates an incident in which a snake is so enamored with its image in the mirror that it spares the life of the narrator. ठीक है, और ये बात जो है The Snake and the Mirror जो है बिल्कुल सही टाइटल. कैसे, क्योंकि इस स्टोरी में एक मिरर की वजह से जो स्नेक है वो लाइफ उसकी नरेटर की और बख्श देता है. ठीक है, वरना वो उसको नरेटर को और मारने की कोशिश करता. ठीक है, या उसको डस्ट लेता, लेकिन उसने जैसे ही मिरर देखा तो मिरर के सामने जाकर के वो बैठ गया, तो स्नेक का मिरर से और कुछ रिलेशन डेवलप हुआ. द एंटायर एक्शन ऑफ द स्टोरी रिवॉल्व्स अराउंड द स्नेक एंड द मिरर. जो पूरा जो इंसिडेंट होता है वो जो स्नेक है और मिरर है उसके चारों तरफ ही घूम रहा है. द मेन नरेटर हु इज एट द सेंटर ऑफ द नरेटिव अनटिल द स्नेक अपीयर्स टर्न्स इनटू अ मार्जिनल एलिमेंट हु इज अफेक्टेड बाय द एक्शन इंसटेड ऑफ अफेक्टिंग इट. ठीक है, और जो नरेटर जो है जो कि स्टोरी के अंदर सेंटर में घूमता है, कब तक, जब तक कि स्नेक नहीं आता. ठीक है, तो पूरी स्टोरी जो है उस नरेटर के चारों तरफ ही घूम रही है. ठीक है, लेकिन जैसे ही स्नेक आ जाता है तो उस वक्त नरेटर नहीं, उसके बाद तो स्नेक जो है उसी के हाथ में पूरी स्टोरी है, वो ही कंट्रोल कर रहा है सारे एक्शंस इंसिडेंट्स जो कि स्टोरी में घट रहे हैं. ही हैज़ टू बी थैंकफुल फॉर द मिरर दैट द स्नेक स्पेयर्ड हिज लाइफ. और उसे मिरर को धन्यवाद देना चाहिए, उसको धन्यवाद देने का महसूस करता है वो, क्योंकि उसकी वजह से इसकी नरेटर की जान बच जाती है.
Had the snake bitten him, he would have surely died of fear and poison. For there was no medicine in his room for snake bite. ठीक है, और ठीक है, स्टोरी के बीच में ही नरेटर ने ये भी बात बताई कि उसके पास तो कोई मेडिसिन भी नहीं है. ठीक है, कि अगर मान लो अगर उसको सांप काट भी लेता तो उसके पास भी कोई मेडिसिन नहीं है. तो नरेटर ने इस बात को भी जिक्र किया है स्टोरी के अंदर. ठीक है, तो वो अगर काट लेता तो डेफिनेटली बिकॉज ऑफ फियर, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा पैनिक कर रहा था, उसके दिल की धड़कनें तेज हो गई थी, तो बिकॉज ऑफ फियर एंड बिकॉज ऑफ पॉइजन एज वेल वो मर जाता. तो ये था इंट्रोडक्शन ऑफ द स्टोरी. नाउ लेट अस गेट टू द समरी. जल्दी से इसकी समरी भी देख लेते हैं. ठीक है, तो इट इज़ अ स्टोरी अबाउट अ डॉक्टर हु हैड ओनली रिसेंटली कमेंस हिज प्रैक्टिस. तो बहुत ही अभी उस समय की बात है जब डॉक्टर ने जस्ट अपनी प्रैक्टिस जो है शुरुआत ही करी थी. ठीक है, एक डॉक्टर की कहानी जिसने जस्ट प्रैक्टिस शुरुआत ही करी है. ही लिव्ड इन अ स्मॉल रेंटेड रूम विच वॉज एन आउट हाउस. ठीक है, वो एक छोटे से कमरे में रहते थे जो कि एक आउट हाउस है. इट हैड टू विंडोज एंड अ टाइल्ड रूफ. ठीक है, और जैसे कि पुराने ज़माने में जैसे मकान होते हैं तो जो छत होती है वो ऐसे रूफ जैसी होती है और उनके ऊपर टाइल्स लगी हुई होती हैं. तो इस तरीके का वो कमरा था और उसमें दो विंडोज़ थी. द टाइल्स वर सपोर्टेड बाय गेबल्स दैट रेस्टेड ऑन द बीम एंड देयर वाज नो इलेक्ट्रिसिटी. ठीक है, वो टाइल्स जो थी वो गेबल्स पे सपोर्टेड थी. ठीक है, तो गेबल्स जो है वो एक सपोर्ट जो है वो रूफ के ऊपर दिया गया था. ठीक है, और उसके ऊपर वो जो टाइल्स जो थी वो टिकी हुई थी. ठीक है, एंड देर वॉज नो इलेक्ट्रिसिटी, और कमरे में इलेक्ट्रिसिटी भी नहीं थी. द रूम वॉज इन्फेस्टेड विद रैट्स. ठीक है, और उस कमरे में बहुत सारे चूहे थे. वन हॉट समर नाइट ही हैड हिज मील्स एट द रेस्टोरेंट एंड रिटर्न होम. एक बार की बात है, अब खाना वगैरह डिनर करने के बाद में वो घर आया. ही लाइटेड द केरोसिन लैम्प, टुक ऑफ हिज कोट एंड शर्ट एंड ओपन द टू विंडोज. ठीक है, वो कमरे में आया डॉक्टर. डॉक्टर ने आते ही और एक लालटेन जो है केरोसिन लैम्प उसे चलाया और अपना जो कोट था, जो डॉक्टर्स कोट होता है, वो और शर्ट उतारा और दोनों खिड़कियां जो थी वो खोल दी. ही सेटल ऑन द चेयर एंड टुक आउट अ मेडिकल बुक टू रीड. और वो फिर कुर्सी पर बैठ गया और एक मेडिकल बुक, अपनी पढ़ाई की किताब निकाली पढ़ने के लिए. Here was a large mirror on the table on which stood a lamp. ठीक है, अब वहाँ पर लैम्प रखा था टेबल के ऊपर और टेबल के ऊपर ही रखा था एक बड़ा मिरर. Since it was too hot to sleep and he had nothing better to do, he sat down in front of the mirror, admiring himself, admiring his looks and smile and planning that he should do to look more presentable. ठीक है, अब क्योंकि गर्मी का समय था, नींद आ नहीं रही थी, तो सामने मिरर रखा था तो उनका ध्यान खुद के ऊपर गया और मिरर में देख करके वो खुद से बात करने लगे कि कैसे अब उन्हें और सुंदर दिखने के लिए क्या करना चाहिए, क्या उन्हें मूंछ बढ़ानी चाहिए, क्या उन्हें दाढ़ी रखनी चाहिए. तो इस तरीके की बात वो खुद से करने लगे. ठीक है, और अपने ही लुक्स को एडमायर कर रहे थे, अपनी ही खुद प्रशंसा करने लगे. ग्रेजुअली हिज थॉट्स शिफ्टेड फ्रॉम सेल्फ एडमिरेशन टू प्लानिंग हिज फ्यूचर मैरिज. और धीरे धीरे कि कैसे खुद के लुक्स इम्प्रूव किए जाएँ, वहाँ से उनके दिमाग में थॉट आ गया कि अब उनको शादी भी कर लेनी चाहिए. He thought that he would marry a rich doctor having a good practice and that he would choose a fat lady as his wife so that she would not be able to run and catch him, right? So this is a humorous statement that the doctor has suggested. ठीक है, तो this is कि उन्होंने क्या बोला कि वो एक डॉक्टर से शादी करेंगी जिनकी प्रैक्टिस जो है वो कंप्लीट हो चुकी है या उन्होंने काफ़ी प्रैक्टिस की है. ठीक है, तो ऑब्वियसली बहुत पैसा होगा. और क्या बोला, ही वुड चूज अ फैट लेडी. ठीक है, और वो किसी एक मोटी महिला से शादी करेंगे सो दैट शी वुड नॉट बी एबल टू रन एंड कैच, ताकि अगर वो कभी कुछ गड़बड़ करे, कोई गलती करे, तो वो डॉक्टर को पकड़ नहीं पाए और डॉक्टर भाग जाए. ही वॉज सो एनग्रोस्ड इन हिज डे ड्रीमिंग दैट ही डिड नॉट गिव मच इम्पॉर्टेंस टू दैट टू द सडन साइलेंस. ठीक है, तो अब काफ़ी देर से जो थे कमरे के अंदर जो चूहे थे वो आवाज़ें कर रहे थे, लेकिन धीरे से वो तो टोटली अपने खुद के ही ख्यालों में खो गए. ठीक है, तो डे ड्रीमिंग इसलिए बोला गया है क्योंकि वो
खुली आंखों से सपने देख रहे थे और अपने फ्यूचर के बारे में और इमेजिन कर रहे थे, ठीक है। तो उन्होंने नोटिस भी नहीं किया, वो इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हो गए उस चीज़ में कि उन्होंने नोटिस नहीं किया कि वो जो चूहों की आवाज़ थी वो सडनली बंद हो गई और बिल्कुल कमरे में सन्नाटा आ गया था। द रैट्स हैड स्टॉप्ड स्कैम्परिंग एंड देयर वाज अ साउंड ऑफ समथिंग फॉलिंग बिहाइंड हिम, ठीक है। तो रैट्स जो थे, चूहे जो थे, वो उन्होंने आवाज़ें बंद कर दी थी और घूमना मूवमेंट बंद कर दिया था और एक बहुत ही बड़ी कुछ हैवी चीज़ गिरने की और टेरेस से अपने रूफ से गिरने की आवाज़ आई उस डॉक्टर के पीछे। बट ही वॉज स्लो टू रिएक्ट, लेकिन उन्होंने उस चीज़ पर ज़्यादा ध्यान नहीं दिया और अपने ही ख्याल में खोए रहे। बाय द टाइम ही टर्न्ड अराउंड टू हैव अ लुक, द स्नेक हैड रिगल्ड ओवर द बैक ऑफ द चेयर एंड लैंडेड ऑन हिज शोल्डर्स एंड कॉइल्ड अराउंड हिज लेफ्ट आर्म अबव द एल्बो, ठीक है। अब जितनी देर में, ठीक है, कुछ सेकेंड के बाद में उन्होंने डिसाइड किया कि चलो देखते हैं क्या गिरा था, ठीक है। तो वो पीछे मुड़े और उन्होंने देखा, तो तब तक तो स्नेक जो है वो चेयर पे ऊपर चढ़ करके और उनके कंधे पर आकर के बैठ गया था, ठीक है। तो लेफ्ट शोल्डर पे जा करके बैठ गया था और उसने सांप ने पूरा लपेट लिया था। इट वॉज अ डेंजरस कोबरा एंड इट्स हुड स्प्रेड आउट हार्डली 3 inches फ्रॉम हिज फेस, ठीक है। वो एक डेडली कोबरा था, ठीक है, बहुत ही मतलब डेंजरस कोबरा था, बिल्कुल डेडली था, क्योंकि कोबरा जो है उसकी कोबरा बाइट जो है उससे इंसान जो है वो ख़त्म हो जाता है, लाइक इज वेरी पॉइजनस, ठीक है। तो वो एक कोबरा सांप जो कि उनके कंधे पर आकर के बैठ गया था और उसने अपना हुड जो है वो खोल लिया था, हुड ऐसा इस तरीके से जब वो सांप जो है वो अटैकिंग पोजिशन में आ जाता है तो वो खोल चुका था, ठीक है। और वो फेस से कितना दूर था, मात्र 3 inches, ठीक है, 3 inches लाइक दिस, इतनी डिस्टेंस पे था फेस से। द डॉक्टर सैट देयर लाइक अ स्टोन स्टैचू अफ्रेड टू मूव लेस द स्नेक मे स्ट्राइक, ठीक है। अब ऐसे में वो कुछ भी नहीं कर सकते थे क्योंकि उनके बिल्कुल कंधे के ऊपर यहाँ आकर के वो बैठ गया था और अपना फन फैलाए हुए था। और अब ऐसे में डॉक्टर जो था वो सिर्फ एक स्टैचू बन करके, ठीक है, सिर्फ एक इमूवेबल स्टैचू, बिल्कुल मूवमेंट नहीं, ऐसा स्टैचू बन करके अब बैठ गया और बस ये कि भाई कि अब सांप काटेगा कि कब काटेगा, ये उनके मन में विचार चल रहे थे। ही थॉट ऑफ वेरियस मेडिसिन ही हैड एंड इफ एनी वॉज गुड इनफ टू सेव हिम इफ द स्नेक डिड बाइट हिम, ठीक है। तो और उनके मन में अब यही चल रहा था कि बस अब काटेगा सांप, अब काटने वाला है, ठीक है, उनके मन में ऐसे ख्याल बस चल रहे थे और वो बस बैठे हुए थे स्टैचू की तरह, ठीक है। और दिमाग में और क्या ख्याल आ रहा था, दिमाग में ख्याल आ रहा था कि मेडिसिन उनके पास क्या क्या है, ठीक है, क्योंकि वो खुद एक डॉक्टर थे तो मेडिसिन उनके पास में थी, उनको नॉलेज भी थी, तो वो इमेजिन कर रहे थे कि उनके पास में क्या क्या मेडिसिन हैं अगर ये सांप काट लेता है तो खुद को बचाने के लिए, जो कुछ भी नहीं थी। तो उनको रियलाइज़ हुआ कि कुछ दवाइयाँ उनके पास में ऐसी नहीं है। In this moment of fear of death, he realized the presence of God. God had punished him for being too proud and arrogant. He realized that he was but mere human, a poor man, nothing to boast about. ठीक है, थोड़ी देर पहले डॉक्टर जो है वो काफ़ी अपने आप की खुद की तारीफ कर रहा था कि वो खुद एक डॉक्टर है और वो पैसा उसके पास धीरे से आ जाएगा और वो बहुत सुंदर कैसे दिख सकता है, ठीक है, तो वो खुद ही अपनी बढ़ाई कर रहा था, तारीफ कर रहा था। लेकिन उस मोमेंट में जब वो सांप जो है वो उनके कंधे पर चढ़ कर बैठ गया है तो उस मोमेंट पे उन्हें रियलाइज़ हुआ कि भगवान जो है वो सबसे बड़ा है, ठीक है। तो उन्हें महसूस हुआ कि भगवान जो है वो सबसे बड़ा है, सबसे पावरफुल है, और गॉड ने ही, भगवान ने ही उन्हें ये सजा दी है क्योंकि वो कहते वो यूज टू प्राउड, ठीक है, वो काफ़ी अपने बारे में और अच्छा खुद की बढ़ाई काफ़ी कर रहे थे थोड़ी देर पहले डॉक्टर, तो इसीलिए उन्हें महसूस हुआ कि शायद भगवान ये सज़ा दे रहा है उस चीज़ के लिए, ठीक है। और उन्हें क्या रियलाइज़ हुआ, दैट ही वॉज बट अ मियर ह्यूमन, मियर मतलब होता है टच, बहुत ही छोटा, ठीक है, नेग्लिजिबल, जिसकी कोई वैल्यू नहीं है, ठीक है। तो मियर ह्यूमन वो भी एक टच इंसान ही है, ठीक है, जिनकी बहुत जिसकी कोई वैल्यू बहुत ज़्यादा नहीं है, ठीक है। अ पुअर मैन नथिंग टू बोस्ट अबाउट, ठीक है, और एक गरीब आदमी और जिसके पास में कुछ बड़ा चढ़ा करके कहने के लिए नहीं मौजूद है।
The moment he accepted his true worth, the guards appeared pleased, and the snake of its own free will left him and sat on the table in front of the mirror. ठीक है, अब जिस मोमेंट पे उसने रियलाइज हुआ कि एक्चुअल में कि वो कितने छोटे इंसान हैं, और यूं ही अपनी खुद की तारीफ कर रहे थे मिरर में देख करके, खुद को बड़ा चढ़ा करके सोच रहे थे अपने बारे में, तो वो जैसे रियलाइज हुआ, द गॉड्स अपीयर्ड प्लीज्ड एंड द स्नेक ऑफ इट्स ओन फ्री विल लेफ्ट हिम. ठीक है, तो तब तक मतलब ये था कि भगवान ने शायद उसकी मर्जी स्वीकार कर ली थी, भगवान ने उसकी जो चाह रहा था, वो इतनी देर से प्रे कर रहा था कि भगवान से कि उसे बचा ले जाए, तो वो भगवान ने उसकी मंजूरी दे दी थी, और सांप ने उसके हाथ को छोड़ करके और मिरर पर जाकर, मिरर के सामने टेबल पर जाकर के बैठ गया. द डॉक्टर गॉट अप साइलेंटली एंड रश्ड आउट ऑफ द डोर. अब चुपचाप डॉक्टर वहाँ से खड़ा हुआ और कूदता हुआ वहाँ से भाग गया. द नेक्स्ट मॉर्निंग व्हेन ही केम बैक, ऑल हिज बिलोंगिंग्स हैड बीन पिल्फर्ड बट फॉर हिज डर्टी वेस्ट व्हिच वॉज टू डर्टी इवन फॉर द थीफ. ठीक है, अब अगली सुबह, अब वो उस रात को तो चले गए अपने दोस्त के यहाँ पर रुके, अब अगली सुबह जब वो वापस लौट करके कमरे में आए, तो उन्होंने देखा कि जो चोर था वो सारा सामान, पूरा सामान कमरे का ले जा चुका था, एक एक चीज़ वो कमरे की ले जा चुका था, लेकिन सिर्फ एक चीज़ नहीं लेके गया था, वो थी उनका गंदा बनियान. ठीक है, तो उनका एक अंडरगारमेंट गंदा बनियान था जो कि चोर नहीं लेकर के गया, और डॉक्टर ने बोला कि शायद वो इसीलिए नहीं लेकर गया कि वो इतना गंदा था कि चोर भी इस्तेमाल उसको नहीं कर सकता था. तो ये भी एक कॉमिक पार्ट है स्टोरी के अंदर. द स्टोरी हाईलाइट्स द फैक्ट दैट वन शुड नॉट बी प्राउड ऑफ वन सेल्फ बिकॉज वट एवर ही हैज इज अ गिफ्ट फ्रॉम गॉड. ठीक है, अब ये जो स्टोरी जो है ये क्या हाईलाइट करती है, ये क्या प्रेजेंट करती है, तो ये बताती है कि देखो कभी भी घमंड किसी चीज़ का नहीं होना चाहिए. ठीक है, घमंड खत्म होते और देर नहीं लगती है. ठीक है, तो भगवान जो है उसके पास में बहुत पावर्स हैं, और वो अलग अलग तरीके से चीज़ें सामने आपके कभी भी कैसे भी ला सकता है. ठीक है, तो कभी भी जो है उसके लिए आपको थैंकफुल होना चाहिए, घमंड नहीं करना चाहिए. विदाउट हिज बेनाइन सपोर्ट यू आर नथिंग. ठीक है, और ये बताया जा रहा है कि जो भगवान ने जो भी चीज़ें दी हैं वो भगवान की ही दी हुई है, और उनके बिना और इंसान जो है या कोई भी प्राणी है कुछ भी नहीं है. द मोमेंट ही रियलाइज दिस द गॉड्स रिकॉल्ड द स्नेक हु लेफ्ट विदाउट हर्टिंग हिम. ठीक है, और जिस पल उस इंसान को, ठीक है, उस डॉक्टर को ये चीज़ रियलाइज हो जाती है कि वो कुछ भी नहीं है, ठीक है, उसी मोमेंट पे, क्योंकि भगवान ऐसा स्टोरी के अंदर ही बताया गया है कि भगवान ने वो सांप को एक लेसन देने के लिए भेजा था. ठीक है, कि वो क्योंकि खुद के बारे में काफ़ी सोच रहा था, खुद को और ज़्यादा खुद के लिए प्रेज कर रहा था खुद को ही. ठीक है, मिरर में देख करके अपनी खूबसूरती को बातें कर रहा था. ठीक है, तो वो चीज़ जो है उसको रियलाइज़ हो गई जिस मोमेंट पर वो डेडली स्नेक उसके कंधे पर बैठा था कि वो कुछ भी नहीं है. ठीक है, और भगवान ने ही उसको बचाया. फिर बाद में उसको ये रियलाइज़ हुआ कि जब उसे मैसेज मिल गया, जब उसे लेसन मिल गया कि उसे घमंड नहीं करना चाहिए था, तब उसे भगवान ने बचा लिया. तो ये मैसेज जो है, ये आइडिया जो है, ये लेसन के थ्रू ऑथर जो है, राइटर जो है, वो देना चाहता है. ठीक है, वी शुड बी थैंकफुल फॉर द थिंग्स दैट वी हैव एंड नॉट बी प्राउड ऑफ देम. ठीक है, सो दैट वाज इट. अब देख लेते हैं जरा कैरेक्टर स्केच जो है वो उसका देख लेते हैं, ये स्टोरी से हमें क्या पता चल रहा है. ठीक है, so in this story the snake and the homeopath doctor had been portrayed as a person who can assess himself critically and humorously. ठीक है, अब इससे पता चलता है कि जो डॉक्टर जो था, इस स्टोरी से पता चल रहा है जो डॉक्टर जो था वो कैसा था, वो अपने आप को असेस कर पा रहा था, अपने आप को आकलन कर पा रहा था खुद का, किस की तरह क्रिटिकली. ठीक है, कि भाई कि इसके अंदर ये कमियां हैं, ये अच्छाइयां हैं, इस तरीके से, और एंड ह्यूमरसली, और अपने ही ऊपर वो मजाक भी कर पा रहा था. ऐसे इंस्टेंसेस थे जहाँ पर उसने खुद के ऊपर ही मजाक भी किए. He honestly admits that as a new practitioner of medicine, he could not earn much and had to rent a poor rat-infested house without even the facility of electricity. ठीक है, तो this was how he was making fun of himself. ठीक है, तो खुद के बारे में क्या जोक कर रहे थे, क्या ह्यूमर था, कि क्योंकि
अब वो हालांकि वो डॉक्टर हैं लेकिन क्योंकि प्रैक्टिस ज़्यादा नहीं है इसलिए पैसे नहीं है, और इसीलिए इस तरीके के घर में उनको रहना पड़ रहा है, इस तरीके के कमरे में, छोटे से कमरे में जहाँ पर खूब चूहे हैं और बिजली भी नहीं है, तो ऐसी जगहों पर उसे रहना पड़ रहा है क्योंकि वो अभी एक अच्छा डॉक्टर नहीं है. ही ऑल्सो एडमिट्स विद अ फनी इंटेंट दैट ही वॉन्टेड टू मैरी अ फैट एंड रिच लेडी डॉक्टर एज इट वुड हेल्प हिम रन अवे विदाउट गेटिंग कॉट व्हेन ही वुड मेक सम सिली मिस्टेक्स. ठीक है, तो वो बात कर रहे हैं कि ही ऑल्सो एडमिट्स विद अ फनी इंटेंट. ठीक है, फनी इंटेंट मतलब कि मजाकिया तौर पर वो बात करते हैं कि वो एक फैट और रिच लेडी डॉक्टर से और बात शादी करेंगे. क्यों? क्योंकि वो लेडी डॉक्टर जो है वो पकड़ नहीं पाएगी उसे, जब भी वो कोई सिली मिस्टेक करेगा, कभी कोई गलती करेगा तो वो उसको पकड़ नहीं पाएगी. This witty side of the doctor is seen again at the end of the story when he remarks that the thief did not take away his dirty vest because he had a sense of cleanliness. ठीक है, तो ये जो समझदारी वाली साइड थी, ठीक है, इंटेलिजेंट साइड थी, ये जो जो खुद के ऊपर वो जोक कर रहा है, ये साइड जो थी वो डॉक्टर की एट द एंड ऑफ द स्टोरी बाद में भी दिखती है जब वो बात करते हैं कि चोर ने और उनका जो सामान जो था वो सब ले गया लेकिन सिर्फ एक चीज़ जो है वो छोड़ गया क्योंकि उसे सेंस ऑफ क्लीनलीनेस थी, क्योंकि उसको साफ सुथरी चीज़ें जो थी वो पसंद थी. द डॉक्टर वॉज क्वाइट वेन अबाउट हिज अपियरेंस एंड हिज क्वालिफिकेशन. ठीक है, तो डॉक्टर जो था वो काफ़ी अपनी क्वालिफिकेशन, क्योंकि वो एक डॉक्टर था और वो कैसा दिखता था उसके लिए वो काफ़ी विचार करता था, खुद को प्रेज करता था, खुद की तारीफ करता था. ही ऑफन एडमायर्ड हिज रिफ्लेक्शन इन द मिरर एंड थॉट ऑफ वेज टू लुक मोर हैंडसम. ठीक है, तो वो बात करते थे कि कैसा वो मिरर में दिख रहा है और वो यही सोचता था कि वो कैसे ज्यादा हैंडसम दिख सकता है. ही वॉज अ बैचलर एंड वॉन्टेड टू लुक हैंडसम. ठीक है, और वो एक बैचलर ही था और वो हैंडसम और दिखना चाहता था. हाउएवर हिज एबिलिटी टू एडमिट हिज फॉलीज हेल्प्ड हिम टू रियलाइज दैट टू बी अलाइव वॉज मोर इम्पॉर्टेंट देन टू लुक गुड. ठीक है, अब हालांकि उनकी जो एबिलिटी थी उसकी वजह से उन्होंने एडमिट किया कि जिंदा रहना जो है वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है भले ही अच्छे दिखने से. हिज एरोगेंस टर्न्ड इनटू मॉडेस्टी आफ्टर हिज एनकाउंटर विद द स्नेक. ठीक है, और वो जो एरोगेंस था, जो स्टार्टिंग में जो एरोगेंट बिहेवियर था क्योंकि वो ऐसा सोच रहे थे कि वो डॉक्टर है, वो अच्छा दिखता है, तो वो जो था वो मॉडेस्टी में, वो सिंपल थिंकिंग में चेंज हो गई थी सांप के मिलने के बाद. In addition, he had admirable patience and presence of mind. ठीक है, इसके साथ में क्या था, एक तो इसी के साथ में एक और चीज़ पता चली डॉक्टर के बारे में कि he had admirable patience. ठीक है, बहुत ही ज़्यादा पेशेंस था, मतलब अगर कंधे के ऊपर और कोबरा आकर के और आपके फेस से, मतलब इतना 3 इंच की डिस्टेंस पे अगर कोबरा आकर के बैठ जाए, ठीक है, और कंधे के ऊपर, तो डेफिनेटली कोई भी पैनिक कर सकता है, लेकिन वो पैनिक नहीं किया डॉक्टर ने, तो इसका मतलब बहुत ही ज़्यादा पेशेंस था. एंड प्रेजेंस ऑफ माइंड. ठीक है, और प्रेजेंस ऑफ माइंड भी बहुत ज़्यादा था क्योंकि ऐसे सिचुएशन में प्रेजेंस ऑफ माइंड होना बहुत ज़रूरी है. अगर वो पैनिक करके और कुछ गड़बड़ कर देते शायद वो स्नेक और काट भी लेता. When the snake landed on him, he did not jump or cry. ठीक है, जब स्नेक जो था आकर के बैठ गया तो वो कूदे नहीं, चिल्लाए नहीं, रोए नहीं. Keeping his cool, he remembered the guard and actively thought about the medicine he would require in case the snake bit him. ठीक है, और उन्होंने अपने आप को शांत रखा और उस वक्त बस ये सोचता रहा कि भगवान अब उसे बचा ले. भगवान से प्रार्थना करता रहा मनी मन कि भगवान बचा ले, और ये सोचता रहा कि अगर सांप ने काट लिया तो क्या दवाई इस्तेमाल करके वो अपने आप को बचा सकते हैं. He also made the most of the opportunity when the snake was absorbed in its reflection in the mirror. ठीक है, और जिस वक्त स्नेक का ध्यान जो था वो उस डॉक्टर से हट करके और खुद की इमेज पे चले गया था, जो मिरर के में स्नेक ने अपने आप को देखा, तो स्नेक का जो ध्यान जो था वो अब मिरर की तरफ चले गया था और वो डॉक्टर को रिलीज करके और टेबल की तरफ चले गया. तो इस चीज़ का उन्होंने डॉक्टर ने तुरंत फ़ायदा उठाया और बिना समय वेस्ट करे, बिना टाइम वेस्ट करे और तुरंत वहाँ से भाग गया. दस द डॉक्टर इज अ कैंडिड पर्सन, अ विटी मैन and an interesting character who relates his encounter with the snake in a lighter vein. ठीक है, और इसीलिए जो डॉक्टर जो था वो
मोमेंट के हिसाब से और चलता है, कैसा इंसान है, एक तो इंटेलिजेंट है, और ये सांप का जो एनकाउंटर है हुआ, सांप का जो सामना हुआ डॉक्टर का, तो वो उन्होंने एक कॉमेडी वाले सेंस में, और उन्होंने इस इंसिडेंट को सुनाया, इस इंसिडेंट को बताया। ठीक है, तो ये सारे हमें पता चलते हैं ट्रेट्स किसकी, क्वालिटीज डॉक्टर के बारे में, जो कि इस स्टोरी के मेन कैरेक्टर है। ठीक है, alright students, so that was all from my side for today. So these were the two stories, two chapters. I want you to read them, and I'll be sharing the notes and the NCERT evaluations and the summary and the character sketches and everything with you. Alright, so you take care, keep learning, have fun, bye bye.